नमः शिवाय। मैं सेल्फ डॉक्टर दीपाली पटेल, मैं बड़ौदा से बिलोंग करती हूँ। आज मेरा स्पेशल टॉपिक है खांसी, सर्दी और जुकाम के बारे में। अभी जो वेदर है इसमें मैक्सिमम सारे लोगों को प्रॉब्लम आ रही है सर्दी खांसी की। तो इसमें हम कैसे कलर थेरापी कर सकते हैं, सीड्स थेरापी कर सकते हैं और मैग्नेट थेरापी, इसके बारे में आज आपको बात करेंगे। तो सबसे पहले हम यूज़ करेंगे रोलर्स को हमको मैक्सिमम सारे उंगली में घुमाना है। इसके बाद यूज़ करना है हमको थम्स। इससे हमारी पूरी बॉडी का ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, इससे हमारी इम्यूनिटी भी बूस्टअप रहती है, इससे बहुत ही अच्छा हमारी बॉडी की रजिस्ट्रेशन पावर भी बढ़ती है। तो डेली ये 3 चीज़ें हमको यूज़ करना ही है। स्पेशली सुजोक रिंग्स, हमारी बॉडी में कहीं भी पेन है उसको भी पूरा वो निकाल सकता है। तो डेली हमको 2-5 मिनट के लिए हर एक उंगली में ऐसे सुजोक रिंग्स घुमानी है। इसके बाद स्पेशली हम देखें कि कहाँ पे पॉइंट करेंगे जिससे हमारी खांसी, सर्दी और कफ निकल सके। तो सबसे पहले एक सिंगल पॉइंट से थंब के पास में यहाँ पे प्रेस करना है, थंब के बाद में। इसके बाद दूसरा पॉइंट से हमारा थंब के पीछे ही यहाँ पे प्रेस करना है और दूसरा पॉइंट से हमारा एक्सेट्स यहाँ पे 2 उंगली के वहाँ पे। ये 3 पॉइंट दबाने से ही हमको बहुत ही अच्छा रिजल्ट्स मिलता है सर्दी खांसी के लिए। दूसरा है हमारे पास कलर्स थेरापी। तो कलर्स में हमको ब्राउन कलर यूज़ करना है। स्पेशली कहाँ पे करना है, 2 फिंगर्स में करना है। पहले इंडेक्स फिंगर्स में हम यहाँ पे करेंगे, दूसरा ये जगह पे नेल्स के आजू बाजू, दूसरे हमारे मिडल फिंगर्स में एग्जैक्ट सेंटर्स में और एक यहाँ पे। ऐसे 4 पॉइंट कलर्स हमको यूज़ करना है। साथ में रेड कलर्स लेना है, यहाँ पे हमको यूज़ करना है। सारे टिप्स पे हमको रेड कलर्स यूज़ करना है। इससे हमको कैसी भी सर्दी रहती है वो पूरी निकल जाती है। स्पेशली छोटे बच्चों के लिए खास यूज़ करना है। जैसे एंटीबायोटिक्स दवाई लेने से बहुत ही अच्छा रिजल्ट्स, ऐसे कलर थेरापी करने से भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट्स मिलते हैं। तीसरी चीज़ है हमारी सीड्स थेरापी। तो सीड्स के लिए हमको स्पेशली लौंग लेना है। उसी तरह से ऐसे सर्जिकल पेपर टैपरोल लेके उसको कहाँ लगाना है, स्पेशली ये पार्ट पे हमको यूज़ करना है। 5 ऐसे पूरे लौंग लेना है और आपको यहाँ पे उसको लगा देना है। रात को लगा दीजिए, सुबह में निकाल दीजिए। कैसी भी खांसी होगी वो पूरी आपकी मिट जाएगी। अगर आपने कंटिन्यू 1 वीक के 10 दिन पूरा लगाया तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट्स आपको मिलेगा। साथ में हमारा एक ब्रेसलेट्स भी हम यूज़ कर सकते हैं जो मैग्नेट का है। अगर ब्रेसलेट नहीं है तो सिंगल एक मैग्नेट्स भी हम यहाँ पे भी लगा सकते हैं और जहाँ मैंने ये पॉइंट्स जो 2 जगह पे बताया वहीं पे भी आप मैग्नेट बांध सकते हो। और दूसरा ऐसे हमारा बायोमेट्रिक्स का ब्रेसलेट आता है, वो भी आप यूज़ कर सकते हो। उसको आपको यहाँ पे बांधना है स्पेशली। तो इससे भी आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट्स मिलेगा। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो मुझे कॉल कर सकते हो। आप मैक्सिमम लोगों को शेयर करो जिससे अभी जो वेदर्स में सबको बहुत ही सर्दी खांसी जुकाम की प्रॉब्लम आ रही है, इसमें वो आसानी से बाहर निकल सकते हैं और वो अच्छी तरह से हेल्थ उनकी बना सकते हैं। अगर कुछ आपको क्वेरी है तो मुझे कॉल कर सकते हो। मेरा मोबाइल नंबर है 9898045518। दूसरा व्हाट्सएप नंबर है 8866556830। थैंक यू। नमः शिवाय।